21st, which means why is this a wrong one? ये wrong क्यों है? Why? Cannot wrong. Why? This is wrong. Why it is wrong? So difference समझ में आ रहा है क्या? ये wrong क्यों है? Because सर उसमें time ही negative कर रहा है. नहीं, time negative कहाँ कर रहा है? Time तो zero इधर है. Negative कहाँ जा रहा है? सर आगे जाके फिर जीरो पे आ रहा है ना टाइम. ये रॉन्ग इसलिए है, वेलोसिटी है पर टाइम जीरो है. नहीं नहीं नहीं, अगर लाइन ड्रॉ कर रहे हो, लेट्स से दिस इज टी, तो सेम टाइम पे यू आर गेटिंग टू वेलोसिटीज. सेम टाइम पे आपको दो वेलोसिटी नहीं मिल सकती, वी वन एंड वी टू. यू कैन नॉट गेट द सेम टू डिफरेंट वेलोसिटी एट द सेम टाइम. This is a problem. कि time को अगर मैं suppose this is 5 second या 10 second, तो 10 second में मुझे दो velocity मिली, which is not possible. क्या एक ही time पे तुम्हें दो velocity मिल सकती है क्या? नहीं. बाकी दोनों हर जगह पे एक velocity मिल रहा है. Velocity is increasing, velocity is decreasing, velocity is increasing, constant decreasing. लेकिन ये एक ऐसा problem आ रहा है कि you are getting two values of velocity at the same time, which is wrong. बेटा एक ही एक टाइम में तो एक ही वेलोसिटी होती है, दो कैसे हो सकती है? आर यू गेटिंग द रीजन? आर यू गेटिंग द रीजन? यस सर. ओके ओके, ये रॉन्ग क्यों? बिकॉज टू वेलोसिटीज आर यू गेटिंग एट द सेम टाइम, व्हिच इज रॉन्ग. यू कैन गेट ओनली वन वेलोसिटी एट अ टाइम, नॉट टू. कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है उसकी एक टाइम पे दो वेलोसिटी कैसे हो सकती है? ओके, नॉट 20 सेकंड, व्हिच कैन नॉट बी अ डिस्टेंस टाइम ग्राफ. Which one? And why? Oral question है. Sir, D. D. Why distance? Because distance does not decrease with time. Yeah, distance never decreases with time. Distance never decreases with time. Reason लिख लेना बस. Distance never decreases with time. With time. Time के साथ कभी कम नहीं हो सकता. Time के साथ distance बढ़ता है, कम नहीं होता. Okay. Which are the, ये भी oral question है, ये बहुत पुराने question है. Which of the following is not a velocity time graph? Same. B. B, क्योंकि एक ही point पे दो velocity मिल रही तुमको. You are getting two velocities at V2 and V1 at the same time, which is not possible. That's why B is the wrong one. अच्छा, 24 is the oral question. Which of the following speed diagram not possible and why? Speed is never negative. Yes, speed never be. Speed never be negative. Yes, speed never be negative. Never be negative. Negative नहीं होता speed. Okay. Then speed negative नहीं होता. Which of the following velocity time graph not possible? Option A. So same. दो point पे अलग अलग velocity कैसे मिल सकती है? ये दो जगह पे कैसे cut कर रहा है एक ही time पे? That is wrong. तो is the wrong. ठीक है? अच्छा. Leave it. ये सब इजी क्वेश्चन थे, ऐसे ले लिया था. ठीक है, ये सिखाने के लिए कि डिस्टेंस कभी टाइम के साथ कम नहीं होता है. एक ही सेम टाइम पे यू कैन नॉट गेट टू डिफरेंट वेलोसिटीज. ओके, नाउ दिस 126. आई थिंक दिस इज एक्सेलरेशन एंड कैन यू सी द वैल्यूज पार्ट? वैल्यूज दिख रही है आपको? 5, 4, 8, 12, 16. ओके, दैट वन. The maximum speed of the particle will be maximum speed क्या होगा? अच्छा हाँ, इसका एरिया क्या देता है बेटा? इसका एरिया देता है चेंज इन वेलोसिटी. चेंज इन वेलोसिटी देता है एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ. इट्स एन एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ. इसका जो एरिया होता है दैट इज चेंज इन वेलोसिटी. तो what is the maximum velocity, change in velocity? Can you please repeat? Your voice was not audible. Okay. Now you can hear my voice? Yes, sir. Question is given, graph is given like this way, and they are asking the maximum speed of the particle. So what I using, I'm using the concept which I told in the lecture, that acceleration time graph ka area will give you what? Change in velocity, V minus U. Find out the area of the first one. Iska area find out karo area. This find out the area of this one. What the area will get? Triangle le lo, rectangle le lo, area mil jayega.
एरिया मिल जाएगा. इट्स लाइक दिस वे ना, लेट मी टेल यू, इट्स लाइक दिस वे, ऐसे है. 30 आ रहा है. 30 इज द मैक्सिमम वन आई थिंक. दिस वन इज, दिस इज 4, दिस इज 8, एंड हियर इट इज, हाइट इज 5 प्लस 5. So find the area. Area is half base into height. So height 2 into 5 plus, no, not 2, 4. 4, sorry. 4, 4 into 5. 4 into 5. We have 4 into 5 plus length into breadth. 4 into 5. So it become 30 meter per second. And iska area nikalenge, they're getting different. Agar dusre ka nikalte, this one here. Here you are getting area. Area is equal to change in velocity v minus u. That is 4 into 5, no? Yes, sir. 20. That is 20 meter per second. I think 30 is the right one. 30 meter per second is the maximum speed. 30 meter per second is the maximum speed, because other area is giving you, one area is giving you 30, other area is giving you 20. ठीक है. अगर final velocity पूछता तो हम positive area minus negative area कर देते, but वो final velocity नहीं पूछ रहा, वो एक मैक्सिमम वेलोसिटी पूछ रहा है. तो गेट द एरिया, पॉजिटिव एरिया नेगेटिव एरिया. तो पॉजिटिव डायरेक्शन में इसका ये वेलोसिटी रहेगा, नेगेटिव मतलब पॉजिटिव एक्सप्रेशन में मैक्सिमम वेलोसिटी 30 होगी और रिटार्डेशन के समय उसकी मैक्सिमम वेलोसिटी 20 रहेगी. क्वेश्चन इज गिवन लाइक दिस. एवरीबॉडी गॉट इट ना? Okay, come to 27. It's a parabolic graph. It's a parabolic graph. It is given. Then what is y and what is x? What is y and what is x? It's a parabolic. Okay. Can you hear my voice, boys and girls? Yes, sir. I think v square u square plus 2as. So let's say initial velocity is 0, 2as. So v square is equal to 2as. So power 1, power 2, it's a parabola. Power 1, power 2, it's a parabola. Bound kisko jayega? 1 ko jayega. Iska matlab ye s hoga aur ye wala v hoga. Parabola ja raha hai na, bowl shape ka ban raha hai, dekho. Aise bowl jaisa ban raha hai. It's getting like this way. तो इसका मतलब y एक्सिस पे डिस्प्लेसमेंट होगा और x एक्सिस पे, नहीं y एक्सिस पे डिस्प्लेसमेंट होगा, x एक्सिस पे वेलोसिटी होगा. बाउल हमेशा ध्यान रखना किसको जाता है, पैराबोला में मैं रिपीट कर रहा हूं बार बार, बाउल हमेशा उसकी तरफ जाता है जिसकी पावर 1 होती है. रिमेंबर, पैराबोला शेप विल गो अलोंग दैट एक्सिस या पैरेलल टू दैट एक्सिस हुज पावर इज 1. पावर 1 होना चाहिए. ओके, रिमेंबर. नहीं लेकिन इसमें तो ऑप्शन एक भी मैच नहीं कर रहा है. नो नो, नॉट मैचिंग, सॉरी सॉरी, नॉट मैचिंग. तो कुछ और अप्लाई करना पड़ेगा. वेट वेट वेट, कुछ और इक्वेशन अप्लाई करो. फिर अप्लाई सम अदर इक्वेशन. टाइम और डिस्प्ले नहीं हो पा रहा. अच्छा दूसरा करते हैं. अच्छा चलो ये वाला करते हैं फिर. एस इज इक्वल टू यूटी प्लस हाफ एटी स्क्वायर. आई थिंक ये बैठ जाएगा शायद. 0 प्लस हाफ एटी स्क्वायर. पैराबोला आ गया ना, हाफ एटी स्क्वायर. So, इसकी पावर 1 है, उसकी पावर क्या है 2 है. सो पैराबोला, बाउल किसकी तरफ जाएगा? 1 की तरफ जाएगा. तो ये s है और फिर ये t है. एंड ग्राफ इज अ पैराबोला. अब ये ठीक है. 27 इज द करेक्ट. सर नॉट ऑडिबल. अशोर, आर यू श्योर? मेरी आवाज नहीं आ रही क्या आपको? जस्ट अ मिनट रुको, मैं चेंज करता हूं नेट. लेट मी ब्रिंग, मुझे अपना डेटा यूज करने दो एक सेकेंड. सर यू आर नॉट ऑडिबल. हाँ जस्ट वेट, आई एम चेंजिंग नेट. मैं नेट चेंज करता हूँ, रुको. Okay, now you're getting my voice? Yes, मेरी आवाज आ, अब ठीक है, चलो अब आ रही. Okay, so are you getting why 27 1 is parabola? Remember, I am repeating again and again.
In parabolic shape, the bow shaped parabola will go parallel to that axis which whose power is one. Power one होनी चाहिए. Bowl उसका मिशन होता है. Yes. फिर से एक बार explain कीजिए ना. Okay, मैं दोबारा explain करता हूँ. आपको shape का याद है ना? मैंने आपको बताया था. Straight line क्या होता था? Straight line आता था. Y equal to mx plus c. याद है? Then second. Yes. पैराबोला बताया था y इक्वल x स्क्वायर टाइप का कुछ पहले हाइपर नहीं पैराबोला हाँ हाइपरबोला बताया था 1 अपॉन x या फिर 1 अपॉन x स्क्वायर ठीक है फिर आपको इलिप्स बताया था इलिप्स का शेप कैसा था इलिप्स का शेप था एक सेकंड वेट दिस इज पैराबोला दिस इज हाइपरबोला दिस इज इलिप्स इलिप्स का शेप कैसा था y square upon b square plus x square upon a square is equal to 1. फिर हमने सर्कल पढ़ा था सर्कल का इक्वेशन क्या था y square plus x square is equal to r square ये था सो इसकी इक्वेशन किससे मैच कर रही है देखो इसकी पावर 1 है इसकी पावर 2 है तो इसका शेप कैसा होगा फिर शेप विल बी पैराबोलिक दिस इज पैराबोला पैराबोला कैसे आप तुम जज करते हो जिसके पास एक पावर तुम्हें कोई इक्वेशन मिलेगा इक्वेशन में y और x की दो क्वांटिटीज है वन हैविंग पावर वन अदर हैविंग पावर टू जस्ट मेरी आवाज क्रैक हो रही है जस्ट होल्ड ऑन नो स्टिल भोजन क्या स्टिल सेम प्रॉब्लम आ रहा है मेरी आवाज का क्या यस सर दो दो मिनट में आवाज जा रहा है अच्छा अच्छा एक मिनट को दोबारा क्या करें फिर एक सेकेंड अच्छा ये नेट ओह जस्ट नेट चेंज हो गया एक मिनट रुको बेटा एक सेकंड जस्ट होल्ड ऑन जस्ट अ मिनट ना मेरी वॉइस ऑडिबल है ना सबको Yes, sir. अच्छा ओके स्टिल नहीं आ रही है आवाज हेलो बॉयज एंड गर्ल्स कैन यू लिसन मी यस अच्छा ठीक है ओके सो पैराबोला मींस यू विल गेट वन इक्वेशन आउट ऑफ टू वेरिएबल क्वांटिटीज वाला कौन सा है कौन सा फिफ्थ वाला सर्कल है ये इलिप्स है ये हाइपरबोला ऐसे गिरता है हाइपरबोला होता है और पैराबोला बाउल जैसा होता है लाइक दिस पैराबोला ये स्ट्रेट लाइन है ठीक है अच्छा तो इसमें देखो वन हैविंग पावर वन अदर हैविंग पावर टू इधर से पैराबोला तो ये बाउल जैसा स्ट्रक्चर जो होता है ना वो किसकी तरफ जाता है जिसकी पावर वन होती है ऑलवेज याद रखना जिसकी पावर वन होती है हमेशा ये पैराबोलिक स्ट्रक्चर उसकी तरफ जाता है तो यहाँ पे एस हैविंग पावर वन एस की पावर देखो वन दिख रही है इसका मतलब पैराबोला किसकी तरफ जाएगा इट्स लाइक दिस देखो ऐसे जाएगा इस तरह से जाएगा लाइक दिस आप कहेंगे लेफ्ट की तरफ ड्रॉ करने की टाइम नेवर भी नेगेटिव ना टाइम नेगेटिव नहीं होता इसलिए इधर नहीं आ पाता वो टाइम नेवर भी नेगेटिव सो इसको आधा पैराबोला ड्रॉ करके छोड़ देते हैं लाइक दिस पे टाइम नेवर भी नेगेटिव तो बेसिकली इट्स अ ग्राफ बिटवीन डिस्प्लेसमेंट एंड टाइम आर यू गेटिंग अ रीजन व्हाई इट्स अ ग्राफ बिटवीन डिस्प्लेसमेंट एंड टाइम तो राइट ऑप्शन क्या होगा वाई एक्सिस पे डिस्प्लेसमेंट एक्स एक्सिस पे टाइम दिस वाज द राइट वन ओके नाउ कैन आई स्विच टू नेक्स्ट प्रॉब्लम ओके 28 द वेलोसिटी एट टाइम टी इज इक्वल टू 3 सेकंड इज ट्राई योरसेल्फ इसका जो एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ इसका जो एरिया होता है दैट विल गिव यू चेंज इन वेलोसिटी एरिया इज इक्वल टू चेंज इन वेलोसिटी दैट इज वी माइनस यू तो अच्छा पॉजिटिव में भी जा रहा है नेगेटिव में भी जा रहा है
पॉजिटिव एरिया माइनस नेगेटिव एरिया, पॉजिटिव एरिया माइनस नेगेटिव एरिया, ठीक है, पॉजिटिव एरिया माइनस नेगेटिव एरिया, ओके। पॉजिटिव एरिया कितना आया, लेंथ इनटू ब्रेथ, यस लेंथ इनटू ब्रेथ मतलब एट आया सर, फोर इनटू टू माइनस नेगेटिव एरिया, हाँ फोर इंटू वन आएगा ना, यस सो फोर एट माइनस फोर दैट इज इक्वल टू फोर आएगा, यस फोर मीटर पर सेकेंड दिस वन। तो देखो अगर वो देखो इसमें और वाले प्रॉब्लम में क्या डिफरेंस है, इसमें पूछ रहा था कि मैक्सिमम वेलोसिटी क्या होती है, तो फिर आपने मैक्सिमम वेलोसिटी के लिए क्या कौन सा क्वेश्चन था, यार क्वेश्चन आस्किंग अबाउट मैक्सिमम वेलोसिटी, इसलिए तुमने एरिया निकाल के चेक कर लिया कि वेलोसिटी किसमें ज्यादा आ रहा है 26 में, इसमें मैक्सिमम वेलोसिटी नहीं पूछ रहा है, नो हियर दे आर आस्किंग कि व्हाट इज द वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल एट टाइम टी इज इक्वल टू 3 सेकंड, तो एक्सेलरेशन इज अ वेलोसिटी इज अ वेक्टर क्वांटिटी रिमेंबर, तो अगर पॉजिटिव में भी ग्राफ जा रहा है नेगेटिव में भी ग्राफ जा रहा है तो यू हैव टू डू व्हाट, पॉजिटिव एरिया माइनस नेगेटिव एरिया, पॉजिटिव माइनस नेगेटिव एरिया करना पड़ेगा, इज इट क्लियर, ओके। 29th इजी क्वेश्चन है, ओरल क्वेश्चन है, द मैक्सिमम वेलोसिटी इज, वेलोसिटी क्या होता है, स्लोप टैन थीटा, डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ है बेटा, स्लोप ऑफ डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ, डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ का स्लोप वेलोसिटी होता है। अब देखो जरा ग्राफ कैसा जा रहा है, जस्ट लेट मी मैग्नीफायर करके एक बार ड्रॉ कर देता हूं, इधर ग्राफ इज गोइंग लाइक दिस वे, इधर टाइम है और इधर क्या है डिस्प्लेसमेंट, ग्राफ इज गोइंग लाइक दिस वे, ऐसे है, सो स्लोप इज इंक्रीजिंग, यहां पे क्या हो रहा है, स्लोप इज इंक्रीजिंग, स्लोप ऑन द वेलोसिटी बेटा, स्लोप ऑन द वेलोसिटी, तो वेलोसिटी इज इंक्रीजिंग, स्लोप इज इंक्रीजिंग, हियर वेलोसिटी इज आई थिंक कांस्टेंट, हियर स्लोप इज डिक्रीजिंग, आई थिंक हियर वेलोसिटी इज कांस्टेंट, हियर वेलोसिटी इज कांस्टेंट, तो मैक्सिमम वेलोसिटी कहां पर आ रही है, ए बी सी डी किधर आ रही है मैक्सिमम वेलोसिटी, विच पॉइंट सी, हाँ ए बी में इंक्रीज हो रहा है, सी पे ज्यादा आ रही है, सी पे जब कांस्टेंट हो जा रही है तब ज्यादा आ रही है, फिर डी पे फिर कम हो रही है, फिर वो तो सी आएगा आंसर, ए बी सी डी, सी डी सी पे जा मतलब पहले स्पीड बढ़ा रहा था फिर उसने कांस्टेंट कर दिया, तो कांस्टेंट जब किया दैट इज द मैक्सिमम वैल्यू, जो कांस्टेंट वाली है जो उसकी मैक्सिमम वैल्यू है, ओके नो दैट वन, सो सी इज द राइट वन, मतलब ऑप्शन डी, ओके। Then what this graph indicate? What this graph indicate? Uniform motion, non-uniform motion, accelerated motion, uniformly accelerated motion. Answer तो दिया हुआ है, मैंने answer दे दिया इसमें। अच्छा हाँ, velocity nothing, it's a slope ना, tan theta, slope. The slope is increasing. Slope is velocity is increasing because slope is increasing. इसका मतलब ये कौन सा motion हो गया? Accelerated motion हो गया ना, velocity is increasing. Slope बढ़ रहा है बेटा. I think ये कोई और question का part होगा इसलिए value दे रहे हैं. Slope is increasing, that's all. Slope increase हो रहा है, velocity is increasing. So it's a uniformly accelerated motion. आई थिंक नहीं ये तो यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मैंने डी लिया है, और विच वन यू आर आस्किंग, नॉन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड ना, एक्सेलरेशन इज कांस्टेंट, यूनिफॉर्मली मतलब एक्सेलरेशन इज कांस्टेंट, व्हाई देखो फिर से बता रहा हूं, एक्स की वैल्यू क्या दे रखी है 1/2t², तो वेलोसिटी क्या होगी dx by dt, so 2 will come here, 2.4t, then acceleration kya hoga, dv by dt, so
तो T1 हो जाएगा तो एक्सलेशन क्या हो जाएगा 2.4, तो एक्सलेशन कांस्टेंट है ना बेटा 2.4, एक्सलेशन में T नहीं आ रहा है, तो एक्सलेशन इज कांस्टेंट, द वेलोसिटी इज इंक्रीजिंग एंड एक्सेलरेशन इज 2.4, इट्स मतलब यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड ना, एक्सलेशन में टी नहीं आ रहा है, देखो ना टी स्क्वायर का टी हो गया फिर टी का वन हो गया, दोबारा डेरिवेटिव लिया तो ओके सर थैंक यू थैंक यू ओके गॉट इट ना चलो ओके ये तो हो गया हाँ देख लो कौन सा विच आर द फॉलोइंग ग्राफ पॉसिबली रिप्रेजेंट वन डायमेंशनल मोशन मतलब वन डायमेंशनल मोशन कौन सा है इसमें यस आई थिंक बी वन डायमेंशनल मोशन है बी बाकी तो कोई ठीक से दिख भी नहीं रहा है मतलब बहुत अजीब से दे रखे हैं ग्राफ आई थिंक बी प्रॉपर लग रहा है मेरे ख्याल से वन डायमेंशनल मतलब टर्न नहीं कर रहा है तो ये तो वैसे ही ग्राफ हो गया ना सी इट्स द सेम टाइप ऑफ ग्राफ ऑलरेडी वी डिड डिस्कस्ड बी इज द आई थिंक राइट वन व्हाई बिकॉज अगर ये डिस्प्लेसमेंट है या एक्स है और ये टाइम टी है तो ग्राफ तो ऐसे आ रहा है ना लाइक दिस वे So it's the same thing, like the velocity is increasing here velocity is constant and velocity is decreasing. So it's a straight line motion. बाकी सब turn कर जा रहे हैं देखो turn कर जा रहा है पीछे आ रहा है ना तो turn कर रहा है ये भी turn कर रहा है ये भी negative में जा रहा है speed ये तो possible है ही नहीं speed कभी negative होता ही नहीं तो this is not possible. ठीक है तो I think यही match ये proper match कर रहा है मतलब उन्होंने कुछ भी ड्रॉ कर दिया है बट आई थिंक मैच बस जो प्रॉपर कर रहा है वो तुम्हारा भी है ओके देन 32 विच आर द फॉलोइंग टाइम ग्राफ शोज अ रियलिस्टिक सिचुएशन व्हाट इज मीनिंग ऑफ रियलिस्टिक मतलब विच इज पॉसिबल हाँ बाकी पॉसिबल नहीं है व्हाई बिकॉज दे आर कटिंग द ग्राफ एट 2 पॉइंट एक ही टाइम पे दो वेलोसिटी है इसमें तीन आ रही है इसमें भी दो आ रही है इसमें भी दो वेलोसिटी आ रही है इसमें एक वेलोसिटी आ रही है ओनली वन है दिस इज अ करेक्ट रियलिस्टिक ये रियलिस्टिक मतलब विच इज पॉसिबल बाकी सब पे दो दो वेलोसिटी आ रही है एट अ टाइम ओके 33 थोड़ा लेवल इंक्रीज किया गया थोड़ा सा देखते हैं इसको 33 वेलोसिटी इज गिवन यू वांट एक्स टी ग्राफ velocity is given. Okay, 33. Okay. Velocity is given k root x. Okay. Velocity is given k x raised to power half. You want displacement. Displacement ka formula kya tha beta? Displacement ka formula tha x2 minus x1. Yaad hai, maine aapko formula bataya tha. v dt. नहीं एक सेकंड रुको एक्स चाहिए ना ओहो वेट नो dx बाय dt रुको हाँ रुको वेलोसिटी को लिखते हैं dx बाय dt वेलोसिटी को लिखेंगे लिख सकते हैं ना dx by dt क्रॉस मल्टीप्लाइड तो dx upon x raised to power half is equal to k into dt इंटीग्रेटिंग x ऊपर चला जाएगा माइनस हाफ dx k इंटीग्रेशन ऑफ dt टी जीरो टू डी लिख देते हैं और जीरो टू एक्स लिख देते हैं चलो तो x रेस टू माइनस हाफ का इंटीग्रेशन क्या होगा x रेस टू माइनस हाफ इसमें इंटीग्रेशन में ऐड करते हैं ना प्लस वन इंटीग्रेशन में ऐड करते हैं तो माइनस टू प्लस वन इट बिकम वन बाय टू हाँ तो x रेस टू पावर वन बाय टू अपॉन पावर बढ़ाते हैं ना इसमें वन बाय टू k वन का क्या बनेगा t ठीक है बाकी यहां पे जीरो टू x रख देंगे इधर t रख देंगे चलेगा ये टू ऊपर आ जाएगा टू रूट x इज इक्वल टू k t
Okay. Then is squaring both side. X is equal to k y 4 t square. ये किसका इक्वेशन आ रहा है? ये किसका इक्वेशन आ रहा है? पैराबोला. पैराबोला आपको बताया था. पावर वन एंड पावर टू. बाउल किसको जाएगा? मतलब पैराबोला शेप किसकी तरफ जाएगा जिसकी पावर वन होती है? एक्स की तरफ जाएगा ना. हाँ एक्स की तरफ जाएगा. तो इट विल गो लाइक दिस वे अलोंग एक्स. तो आई थिंक दिस इज द राइट वन. पैराबोला जैसे जा रहा है अलोंग एक्स. एक्स इधर लिया है ना. x I have taken, this is t and this is x. तो x की तरफ जाएगा. Just see कैसे किया. Just check it. उन्होंने equation दे दिया था और shape पूछा था कैसा होता है. ये पहले mains में आया question actually. Sir. Yes. भैया हम लिख नहीं. Sir k square क्यों नहीं किया? अच्छा k square भूल गया होगा मैं. कर दो ना उसमें. तो constant में चला जाएगा बेटा वो. K square is constant. It doesn't matter. ठीक. Thank you. K square upon 4 is constant. So that is treated as a constant. Okay. Let me. Just see the steps.